तो आज जो हम पंजीरी बना रहे हैं ना, इसे बनाना बहुत ही आसान है और झटपट बन जाती है। इसकी स्पेशल और ख़ास चीज़ ये है कि ये जो आपके क्रैक बोन्स होते हैं ना, टूटी हुई हड्डियाँ, उन्हें जोड़ने में बहुत सहायता करता है। जॉइंट पेन वगैरह तो ठीक करता ही है। इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं और इसके लड्डू भी बना सकते हैं। तो मैं लड्डू ही बनाऊँगी। चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है दालचीनी 50 ग्राम, सफ़ेद मूसली पाउडर ये भी 50 ग्राम है, अश्वगंधा पाउडर ये भी 50 ग्राम है। अब हम सूखा नारियल होता है ना, जो गोल वाला, उसे पूरे को मैंने कस लिया है। ये 100 ग्राम के करीब है। इसे कमरकस बोलते हैं। ये भी 50 ग्राम है। इसे हम पीस लेंगे। लौंग लिए हैं 25 ग्राम और सौंठ ली है 150 ग्राम के आसपास। अब हमने कढ़ाई चढ़ा ली है गैस पर और ये 200 ग्राम मैंने काले तिल लिए हैं। इन्हें हम भून लेंगे, ड्राई रोस्ट करना है। काले तिल के फ़ायदे तो सभी लोग जानते हैं। वैसे इसका एक और फ़ायदा है, जिन लोगों के बाल बहुत झड़ते हैं ना, अगर वो सुबह सुबह खाली पेट से चबा कर खाएँ ना, तो बाल झड़ने की समस्या दूर हो जाती है। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। जिनके घुटने बहुत दुखते हैं वो भी ऐसे इसे खाली पेट खा सकते हैं सुबह सुबह, वो समस्या भी दूर हो जाएगी। और आयुर्वेद में दवाइयाँ बनाने में इसका बहुत उपयोग होता है। ज़्यादा मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आजकल इंटरनेट तो हर किसी के पास है और हर कोई सर्च कर लेता है। तो जब ये भून जाएंगी ना, तो इसमें से तड़ तड़ की आवाज़ आने लग जाएगी। देखिए, अब हम जो है ना, इस तिल को निकाल के ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। अब मैंने सफ़ेद तिल ले लिए हैं। ये भी 200 ग्राम है। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार तिल को घटा बढ़ा सकते हैं। मैंने जैसे 200 ग्राम लिए हैं, आप 100 ग्राम भी ले सकते हैं। यहाँ मैं ज़्यादा बना रही हूँ सामान, इसलिए थोड़ी सी ज़्यादा सामग्री ले रही हूँ। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तिल भी भून चुके हैं। अब इन्हें भी निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब इसी कढ़ाई में हम अलसी को भून लेंगे। अलसी ये 500 ग्राम है, आधा किलो। इसे भी भून लेंगे। जैसे कि आप सबको पता है, इसमें ओमेगा 6 होता है और ये जो वेजिटेरियन लोग हैं उनके लिए तो वरदान है। और वैसे भी पंजीरी वगैरह में इसका बहुत उपयोग होता है। हमारे यहाँ ठंड बहुत पड़ती है, तो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन इलाकों में ठंड नहीं पड़ती है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। वैसे इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ठंड में ये बहुत उपयोगी होती है खाने के लिए, और आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छी होती है। स्किन में ग्लो लेके आती है। जितने भी आपके इंटरनल प्रॉब्लम होती है, उसे ये ठीक करती है। अलसी भी भून चुकी है। देखिए कैसे उछल रहे हैं हवा में, जैसे पॉपकॉर्न के दाने उछलते हैं। अब हम इसी कढ़ाई को साफ़ करके ले लेंगे। और ये मैंने लिया है हरी मूंग का आटा, मतलब कि जो साबुत वाली गोल हरी मूंग होती है ना, उसको हमने मिक्सी में पीस लिया है। 1.5 किलो हरी मूंग ली थी मैंने, और उसको पीस के एक बार छान लिया है। इसे भी हमें ड्राई रोस्ट ही करना है, जैसे हम बेसन भूनते हैं ना, ठीक उसी तरीके से इसे भूनना है। और जब ये भूनना शुरू हो जाती है ना, तो इसमें हल्की हल्की गुठलियाँ पड़ने लग जाती है। जैसे आप देख सकते हैं कि कैसे इसमें छोटी छोटी गुठलियाँ आ रही है। इसे कड़छी की सहायता से हम तोड़ लेंगे। और जैसे बेसन भूनता है तो कैसे सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है, ठीक वैसे ही खुशबू इस दाल में से आएगी। इसे भूनने से एक फ़ायदा और होगा, हम घी या तेल जो भी इस्तेमाल करेंगे वो कम लगेगा। और जो हम इतनी गर्म चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं ना, उसे ये बैलेंस कर लेगा। हरी मूंग की तासीर ना थोड़ी सी ठंडी होती है, तो उसे बैलेंस हो जाएगा। ये मैंने अजवाइन ली है 50 ग्राम, और 50 ग्राम ही सौंफ ली है। ये खाने वाली सौंफ है। और इसे हम 1-2 सेकंड के लिए बस फुल आंच पर चला लेंगे। और लौंग डाल देंगे इसमें, क्योंकि हमें इसे भी पीसना है। अब थोड़ा सा भूनने के बाद हम इसे भी प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब मैंने उसी कढ़ाई में 2 चम्मच देसी घी लिया है।
और जब ये मेल्ट हो जाएगा ना और थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, तब हम इसमें जो अपनी गोंद होती है, एडिबल गम कहते हैं जिसे, वो डाल देंगे, जिससे कि हम लड्डू बनाते हैं ना, गोंद के लड्डू जिसे बोलते हैं, वही वाली गोंद इस्तेमाल करनी है यहाँ पे। और ये ना फूल जाएगी। ये 50 ग्राम है और इतना घी इनफ है, ज़्यादा घी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आप इसे पीसेंगे ना तो ये अलग से घी छोड़ देगा। देखिए कैसे फूल गई है, जैसे साबूदाना नहीं फूलता है वैसे फूल गई है। बस यही इसकी निशानी है कि ये भुन चुकी है। अब इसे भी खाली कर लेंगे। अब जितने भी हमने ड्राई रोस्ट किए थे ना अपने इंग्रेडिएंट्स, उन्हें मैंने बारी बारी करके पीस लिया है। ये काले तिल हैं और इन सबको ना मैं एक जगह एक ही बर्तन में डाल रही हूँ। और ये अजवाइन और लौंग वगैरह डाल के जो पीसा था ना वो है। अब इसमें हम अपना नारियल भी डाल देंगे। इसे भुना नहीं है, बस कसा है। और दालचीनी पाउडर डाल दिया है। और एक बार ना अच्छी तरह से सारी सामग्री को डाल के हम चला लेंगे। अब ये जो है, ये मैंने सौंठ डाली है इसमें, क्योंकि ये सारे चीज़ें कुछ थी इसमें जिन्हें हमें भूनने की ज़रूरत नहीं थी। अब ये अलसी भी मैंने पीस ली है, इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैं बार बार इसलिए बता रही हूँ सारी सामग्री, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो वीडियो स्किप कर करके देखते हैं, तो उन्हें परेशानी ना हो। ये जो हमने सफ़ेद तिल लिए थे ना वो पीसे हैं। अब मैं सफ़ेद मूसली डाल रही हूँ इसमें। और ये है कमरकस। देखिए, आप देख सकते हैं पहले ये कैसी थी, पीसने के बाद कितना अच्छा कलर आया। और ये अश्वगंधा पाउडर डाल दिया है। इन सबको जो है मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया था। अब मैंने बड़ी कढ़ाई चढ़ाई है गैस के ऊपर। इसमें ये जो है ना, मैं तिल का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने 1.5 लीटर तिल का तेल लिया था। आप देसी घी में भी बना सकते हैं। और जो हमने आटा भून के रखा था ना मूंग दाल का, वो डाल देंगे इसमें। और अब इसका मेन इंग्रेडिएंट जो कि जॉइंट पेन और टूटी हुई हड्डियों में खासकर इस्तेमाल होता है, आयुर्वेद में भी बहुत इस्तेमाल होता है इसका। ये आम हल्दी नहीं है, इसको आंबा हल्दी बोलते हैं। ये मैंने 250 ग्राम ली है। और ये जो हमने गोंद पीसी थी ना, उसने घी अलग कर दिया था, तो वही गोंद है मैंने इसमें डाल के इसको अच्छे से अब चला रही हूँ। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा ना, कुछ इस तरह से दिखेगा। देखिए, 1.5 किलो ही हमने हरी मूंग का आटा लिया था और 1.5 किलो ही घी या तेल लेंगे। हो सकता है स्टार्टिंग में जब आप मिक्स करें तो आपको वो कम लगे, लेकिन जब एक बार मिक्स हो जाएगा ना तो वो कुछ अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद इस तरह से दिखेगा। अगर आपको कम लगे तो आप और डाल सकते हैं। मुझे ज़रूरत नहीं लगी तो मैंने नहीं डाला। बस अब इसे ना लगातार चलाते रहना है हमें फुल आंच पर, ताकि जो हमने हल्दी डाली है ये नीचे ना लगे। जब हल्दी भुन जाएगी ना तो एक कड़वाहट सी स्मेल आएगी आपको, कड़वी कड़वी सी, जिस तरह से हल्दी में से आती है। ये हल्दी ना रंग नहीं देती है। जिस तरह से हम नॉर्मल हल्दी घर में इस्तेमाल करते हैं तो कैसे हाथ पीले हो जाते हैं हाथों पर लगे, इसकी यही निशानी है कि ये हमें हाथों पर स्टेन नहीं छोड़ती है। और अब जितना भी हमने ड्राई इंग्रेडिएंट अपना मिक्स करके रखा था ना, भून के पीस के, उसे डाल के हम मिक्स कर लेंगे। गैस की आंच मैंने बंद कर दी है और इसे हम मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने इसे गैस से उतार के साइड पे रख दिया है। अब मैंने फिर से एक कड़छी घी गरम किया है एक कढ़ाई में। और ये 1 किलो मैंने गुड़ लिया है। वैसे तो 1.5 किलो चाहिए, क्योंकि हमारे घर में शुगर के पेशेंट भी हैं और उन्हें मीठा कम चाहिए था, इसलिए मैंने 1 किलो गुड़ ही लिया है। अभी गैस की आंच ना स्लो है और इसे मैं मिक्स कर रही हूँ। और जिस कड़छी से मैं इसे हिला रही हूँ ना, यही एक कड़छी पानी भी इसमें डाल दूँगी। ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है, बस इसे मेल्ट ही करना है हमें गुड़ को। तो जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा ना, तब हम इसमें पानी डालेंगे। देखिए, एक बार घी में अच्छी तरह से भून चुका है। अब मैंने इसमें पानी डाल दिया है और गैस की आंच को ना मैं फुल करके इसे लगातार चलाती रहूँगी। हमें इसकी 1 तार की या 2 तार की कोई चाशनी नहीं बनानी है। देखिए, बस इस तरह से इसे मेल्ट कर लेना है। देखिए कितने अच्छे तरीके से गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है। अब हम इसे अपनी वो बड़ी कढ़ाई में पलट देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
तो ये मैंने सारा मिक्स कर लिया था पहले ही अपनी कढ़ाई का सामान, और अब हम इसे केयरफुली डालना है। ये बहुत गर्म होता है, अगर आपकी स्किन पे पड़ जाए ना ये गरम गरम गुड़ तो आपकी स्किन को निकाल देगा, जैसे जल नहीं जाती उस टाइप का हो जाएगा। और आपको इसे आराम से मिक्स करना है। इसे मिक्स करने में बहुत मेहनत लगती है, क्योंकि ये जल्दी अगर ठंडा हो गया ना तो फिर वहीं जम जाएगा। देखिए कैसे मेरी कड़छी में पूरा लग चुका है और हिलाने में मुझे कितनी परेशानी हो रही है। तो यहाँ अब ना मैं अपना पलटा चेंज करने वाली हूँ, क्योंकि मुझे इससे नहीं मिक्स करना आ रहा है। और यहाँ मैंने हेल्प भी ली है किसी की, मैंने कढ़ाई पकड़ के रखी है और जिनसे मैंने हेल्प ली है वो मिक्स कर रहे हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ना कुछ ऐसा दिखेगा। ये देखिए, आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं, ये हार्ड नहीं होगा क्योंकि मैंने गुड़ इसमें कम डाला है। या फिर आप गरम गरम के इस तरीके से लड्डू बना सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपने इस सीज़न में ये लड्डू बना के खा लिए ना तो हमेशा बनाएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।